what's inside my soul. That compass tells me. अम्मार और उसके दोस्तों ने फैसला किया कि आज रात वो जंगल के किनारे एक छोटी सी बॉनफायर पार्टी करेंगे। शाम होते ही सब दोस्तों ने अपनी जैकेट्स पहनी, स्नैक्स उठाए और हंसी मजाक करते हुए उस जगह पहुंच गए जहां पहले से ही लकड़ियों का ढेरा लगा था। अम्मार ने मैच जलाया और कुछ ही देर में आग नरम नरम चमकने लगी। आग की रोशनी में सबके चेहरे चमक रहे थे। जुरेज ने गिटार उठाया और हल्की सी धुन बजानी शुरू की। सारा और हानिया खुश होकर तालियां बजाने लगी। अम्मार ने मार्शमैलोज निकाले और सबने लंबी लकड़ियों पर लगाकर आग के ऊपर सेंकना शुरू कर दिया। उनके गुलाबी पिघले हुए मार्शमैलोज सबको और भी हंसा रहे थे। थोड़ी देर बाद सब दोस्तों ने स्टोरी सुनानी शुरू की। कोई मजे की स्कूल वाली बात, कोई अपनी छोटी सी एडवेंचर की कहानी। रात की ठंडी हवा, आग की गर्माहट और दोस्तों की हंसी ने उस पल को यादगार बना दिया। अम्मार ने मुस्कुराते हुए कहा, यारो ये रात हम कभी नहीं भूलेंगे। सबने एक साथ कहा, बिल्कुल नहीं। Where I wanna be. You catch me doing as I please. Music licensing reimagined.